राजा अपने हरे भरे बगीचे में घूमता है, दिन की सुनहरी रोशनी में नहाया हुआ। जैसे पत्तों के बीच से एक हल्की हवा फुसफुसाती है। पेड़ों पर चमकते पके फलों को देखकर उसकी आंखें गर्व से चमक उठती हैं। विजयी आनंद से भरी आवाज में राजा घोषणा करता है, देखो मेरे सेब, आम और अंगूर कितने शानदार हैं। वह बिना किसी संकोच के अहंकार से घोषणा करता है, दुनिया में कोई भी इतना भाग्यशाली नहीं है जितना मैं हूं। पन्ना पंख चमकते हैं क्योंकि तोतों का एक झुंड शाही बगीचे पर उतरता है। शांत परिदृश्य के खिलाफ एक जीवंत तमाशा। तोते उतरते हैं, उनकी उपस्थिति शांत बगीचे को जीवंत गतिविधि के बवंडर में बदल देती है। हरे भरे पत्तों के बीच तोते बड़े चाव से दावत करते हैं। उनकी चोंच पके आमों को फाड़ रही है। तोते खुशी से बतियाते हैं, काव काव, ओह यह आम अद्भुत है, हा, चलो इसे जल्दी खत्म करते हैं या राजा आ जाएगा। धूप शानदार शाही दरबार में भर जाती है, हवा में नाचते धूल के कणों को रोशन करती है। राजा को क्रोध आता है जब वह तोतों के कार्यों के बारे में जानता है। वह अपनी मुट्ठी को आर्मरेस्ट पर मारता है, जिसकी गूंज हॉल में गूंजती है। चौंक कर दरबारी राजा के प्रकोप पर झिझकते हैं। राजा ने आज्ञा दी, सारे तोतों को भगाओ और एक को पकड़ो, उसे पिंजरे में कैद करो ताकि वे सबक सीखें। रात के आवरण में एक हरा भरा शाही बगीचा धीरे धीरे चमकता है, जिसकी शांति जल्द ही बाधित होने वाली है। एक सैनिक आता है जो चमकीले हरे पंखों वाला एक सुंदर तोता लिए हुए है। तोता बंद है, उसका जीवंत जीवन अब ठंडी कठोर सलाखों के भीतर सीमित है। राजा मुस्कुराता है, उसका दिल पक्षी की दुर्दशा से अछूता है। लेकिन राजकुमार दुख से देखता है, उसकी आंखें तोते की खोई हुई आजादी को दर्शाती हैं। रात के आवरण में राजकुमार पिंजरे के पास जाता है। कोमल आंखों से वह फुसफुसाता है, छोटे दोस्त उड़ जाओ, स्वतंत्रता तुम्हारा अधिकार है। पिंजरे का दरवाजा खुलता है जो मुक्ति का विस्फोट प्रकट करता है। नई पंखों के साथ तोता तारे जड़े आकाश में चढ़ता है, आशा का प्रतीक। भव्य शाही भोजन कक्ष में राजा एक भोजन का आनंद ले रहे हैं, आने वाली अशांति से अनजान। अचानक एक तोता कमरे में फट जाता है, राजा के ऊपर मंडराता हुआ। तोता चिल्लाता है, महाराज तुमने मासूम पक्षियों को सताया है, इसलिए मेरा शाप सुनो। अब से जो कुछ भी तुम खाओगे उसी के अनुसार तुम्हारी उम्र बढ़ेगी। राजा रोटी खाता है और उसकी दाढ़ी सफेद हो जाती है। जैसे ही वह आम खाता है, उसकी पीठ झुक जाती है। विशाल आकाश के नीचे राजा अपने मौसम के हाथों को उठाता है। उसकी निगाहें हताश विनती के साथ स्वर्ग की तलाश करती हैं। उसकी आवाज पछतावे से भर जाती है, ओह तोते, ओह पक्षी, मुझे माफ करना, मैं गलत था, मैं तुम्हें फिर कभी सताऊंगा नहीं। अचानक सैकड़ों तोतों के उतरने से आकाश गहरा हो जाता है। उनके पंख एक साथ फड़फड़ाते हैं, जिससे ताजी हवा चलती है। एक चमत्कारी परिवर्तन होता है, राजा की झुर्रियां गायब हो जाती हैं, उसके बाल काले हो जाते हैं और युवावस्था उसके चेहरे पर वापस आ जाती है। तोते सद्भाव से गाते हैं, चहक, जिसने दया दिखाई वही सच्चा राजा है। बगीचा चहचहाहट और पंखों की हवा से भर जाता है। क्षमा और नवीनीकरण का एक सिम्फनी।